एवरीबडी वेलकम टू माय चैनल। तो आज मैंने व्लॉग किया है जो मैंने वीकेंड में कैसे सेलिब्रेट किया, थोड़े बहुत डाले हैं, सो प्लीज़ एंजॉय एवरीबडी। सो दिस वीकेंड मैं एक कैफ़े में गई थी विच इज़ रिको कैफ़े, जहाँ पे अमेजिंगली वी एंजॉयड। इट्स मोर लाइक कैफ़े कम सबवे। सो एक साइड में पूरे जेलेटो कम कॉफ़ी and one way it was subway, and outside you have a chance for open singing, which Biru took a great advantage, and also we had a very good time relaxing. Obviously weekends are there to relax. आप लोग बताइए कमेंट में कि आप लोग वीकेंड में क्या सबसे अच्छा आपका फेवरेट है जो आप करना चाहते हो। आई वुड लव लॉन्ग ड्राइव, एक अच्छा सा शांत जगह जहाँ पे वी कैन हैव आवर फूड। नाउ हमने क्या क्या खाया उसका तो मैंने वीडियो नहीं बनाया। बीरू ऑर्डर्ड फॉर मी पिज़्ज़ा एंड ही हैड सम सबवे, एंड उसके बाद हमने कॉफ़ी पिया था विच वाज चॉकलेट कॉफ़ी। इट वाज वेरी हॉट चॉकलेट कॉफ़ी, सो इट वाज अ वेरी गुड अमलगमेशन। एंड देन बीरू ऑब्वियसली एन्जॉयड थरोली विद म्यूज़िक, जहाँ पे जो कैफ़े ओनर थे विच वाज लाइक साई किरण, आई थिंक ही वॉज अ गिटारिस्ट। आप वीडियो में देखोगे गिटार प्ले कर कर। And then we met an amazing person from Delhi. So he was a very die-hard fan of Kishore Kumar. सो ऑल्सो इन लोगों ने आप फ्यूचर वीडियो में आपको सुनाई देगा कि किशोर कुमार के सॉन्ग्स भी वो लोग गा रहे थे, एंड आई एक्चुअली थॉरली एंजॉयड। जितना हो सका मैंने वीडियो किया, बट अगेन द एम्बियंस वाज वेरी गुड। मैं लोकेशन डेफिनेटली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी अगर आप लोग हैदराबाद में हो, एंड इन वीकेंड्स इफ़ यू प्रेफर गोइंग टू जुबली हिल्स, आई थिंक दिस इज़ वन ऑफ द पीसफुल प्लेस जहाँ पे ज़्यादा लाइट नहीं होगा, ज़्यादा शोर नहीं होगा, बट यू गेट टू हैव सम गुड टाइम। सो या देन ऑब्वियसली बीरू वॉज एन्जॉइंग एंड आई वॉज फिल्मिंग हिम। अगर आप लोग मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक में फॉलो नहीं करते हो, प्लीज़ फॉलो मी, बिकॉज इन फेसबुक मैंने फुल वीडियो शेयर किया है, सो यू कैन सी हिम सिंगिंग विच वॉज लाइक लाइव में पीसफुली पूरा गाना। यहाँ तो जस्ट मैंने कुछ ग्लिम्स डाले। आई होप यू हैड अ ग्रेट वीकेंड। वीडियो अच्छा लगे एंड दूसरे वीडियोस भी आप प्लीज़ चेकआउट कीजिए एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।